ये है दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी रोड रनर, जिसकी स्पीड देखकर आप कहोगे ये तो मिनी रेसिंग कार है। रोड रनर सिर्फ तेज नहीं, ये स्पीड का पूरा साइंटिफिक पैकेज है। इसके पैरों की मसल्स इतनी पावरफुल होती है कि एक कदम में ये अपनी बॉडी साइज का 3 गुना जमीन कवर कर लेता है। और इसकी टेल वो सिर्फ दिखने के लिए नहीं है, ये टेल रोड रनर को हाई स्पीड पर बैलेंस रखने में मदद करती है। जब ये भागता है तो इसकी आंखें अपने टारगेट पर ऐसे लॉक हो जाती हैं जैसे किसी कैमरे का ऑटो फोकस ऑन हो गया हो। इसी फोकस की वजह से ये तेज दौड़ते हुए भी कीड़े